बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है एयरगन। ये ख़राब हो गई थी, इसके ये प्लास्टिक वाले ये चीज़ें टूट गए थे, तो अभी हमने इसको नए बनाए हैं। ये नए बनाए हैं 3-4, और इसको हम फिटिंग करने लगे हैं। इसके हम सबसे पहले ये लगा देते हैं, ये लग गए। अभी इसको जो है इसके अंदर डालेंगे, ये इसके अंदर लगा दिए।